हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज आपको बताऊंगा अगर आपके सस्पेंशन से नॉइज़ आती है, मतलब आवाज़ आती है, साउंड आता है बेकार सा, तो उसको आप कैसे सॉल्व करोगे। ठीक है, तो पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आप लोग को पूरा समझ में आ जाएगा आपको क्या करवाना है और क्या नहीं करवाना है। ठीक है, तो देखिए लास्ट तक वीडियो को। ठीक है, हाँ तो गाइस बात कर रहे थे अपन सस्पेंशन के नॉइज़ के बारे में। तो अगर आपकी बाइक में नॉइज़ आता है या स्कूटी में सस्पेंशन की, तो आपको क्या करना है। अगर आपके फ्रंट वाले सस्पेंशन से नॉइज़ आ रहा है, ठीक है, और आपको लग रहा है कि अपनी गाड़ी में ऑयल भी लीक नहीं है फिर भी आ रहा है, तो आपको क्या करना है, आपको एक बार इसको खुलवाना है और इसके अंदर जो स्प्रिंग होती है गाइस उसको चेक करवाना है। और ये जहाँ पे बोल्ट वोल्ट कसे हुए रहते हैं उसको भी आपको चेक करवाना है। ठीक है, और दूसरी चीज़ बता दूँ, अगर आपकी बाइक में से अगर पीछे वाले सस्पेंशन से नॉइज़ आ रही है, ठीक है, ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं बना रहा हूँ, 2 या 3 मिनट की रहेगी, तो इसमें ना गाइस यहाँ पे बूस्ट लगे हुए होते हैं। ठीक है, उसको आपको देखना है। हाँ तो गाइस आपको बताता बूस्ट के बारे में। तो गाइस ये होता है कि जो अपने रियर सस्पेंशन होते हैं ज़्यादातर नॉइज़ उसी में से आती है, जो एक चू चू करके साउंड आता है। तो आप अगर देखोगे यहाँ पे अपना ये सस्पेंशन लगा हुआ है, सस्पेंशन के बीच में रबर के बूस्ट होते हैं, वो गाइस कई बार कटे आते हैं। ठीक है, तो उस वजह से क्या होता है, ये जो अपना सस्पेंशन रहता है वो जब बाइक गड्ढे वड्ढे में जाती है ना, तो ये दबते हैं और उसके साथ में जो वो रबर रहती है वो ख़राब होने की वजह से हल्के से जो अपने सस्पेंशन रहते हैं वो इधर उधर होते हैं और थोड़े से ऊपर नीचे भी हो जाते हैं। मतलब स्प्रिंग नहीं, ये जो पार्ट होता है गाइस वो वाला है। ठीक है, तो उसको आपको क्या करना है, सस्पेंशन वाले पास जाना है काम करवाने के लिए और उससे नए बूट डलवा लेने हैं। ठीक है, वैसे ये ख़राब हो जाते हैं, जल्दी ख़राब हो जाते हैं 2-3 साल के अंदर ही। ठीक है, कई बार ऐसा होता है कि सस्पेंशन सही रहते हैं लेकिन ये ख़राब हो जाते हैं। और अगर फ्रंट वाले सस्पेंशन की बात करूँ तो उसमें से ना आपको कोई साउंड नहीं आएगा। बाकी अंदर ना गाइस इसको जब भी आप आपकी बाइक में सस्पेंशन को ज़्यादा टाइम हो जाए तो इसके अंदर ना गाइस स्प्रिंगें होती है। ठीक है, वो स्प्रिंगों को आपको चेंज करवा लेना है। ठीक है, उसी को यूज़ नहीं करना, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि आपकी मतलब आपके सस्पेंशन से ऑयल भी नहीं आएगा लेकिन आपके सस्पेंशन हार्ड रहते हैं। ठीक है, तो एक रीज़न वो भी होता है, और एक बार अंदर का ऑयल भी चेंज करवा ले। ठीक है, जब पुराने हो जाते हैं, बहुत बार ऐसा होता है कि सस्पेंशन से ऑयल नहीं आता है ना लीक होता है लेकिन फिर भी आपके सस्पेंशन हार्ड रहते हैं, तो उसका रीज़न यही होता है कि अंदर के ऑयल जो होता है वो ख़राब हो जाता है, और या तो एयर बन जाती है, बहुत बार होता है ऐसा, या फिर अंदर जो स्प्रिंगें होती है वो ख़राब हो जाती है, मतलब वो ख़राब हो जाती है, उसके अंदर जो होना चाहिए सस्पेंस वो ख़त्म हो जाता है, मतलब जो दबने वाला रहता है ना, ऐसा दबता है, वो ख़राब हो जाता है। तो वो स्प्रिंग को भी एक बार चेक करवाएं, क्योंकि अगर आपकी बाइक पुरानी हो जाती है तो वो ख़राब हो जाती है और बहुत से लोग उसको चेंज कभी नहीं करवाते। और हमेशा मैकेनिक के पास जाओगे उसका काम करवाने तो वो आपको बताएगा भी नहीं कि ख़राब हो गई है, आपको उससे पूछना पड़ेगा कि ये ख़राब है, हो गई है या नहीं है, फिर वो आपको बताएगा कि इसको चेंज करवाना पड़ेगा। अच्छे जो मैकेनिक होते हैं वो बता देते कि स्प्रिंग भी ख़राब हो गई है, ठीक है, तो उसको चेंज करवाएं। ठीक है, तो इससे ये सब प्रॉब्लमें ख़त्म हो जाएगी। ठीक है, और बूस्ट की बात रही तो स्कूटी में भी देखो, अगर सस्पेंशन आप देखोगे रियर वाला तो उसमें बूस्ट होता है। ठीक है, ऊपर भी होता है नीचे भी होता है, किसी किसी में ऐसा रहता है कि इस बाइक में भी ऊपर भी है। एक मिनट चेक कर लेता हूँ, मुझे याद नहीं है। हाँ, ऊपर इसमें भी है। ठीक है, सब में होता है, ऊपर नीचे दोनों तरफ होता है। तो वो सस्पेंशन के बूसों को आपको चेंज करवाना है। ठीक है, उससे आपकी जो गाड़ी का अलाइनमेंट में भी फ़र्क आ जाता है और जो नॉइज़ आती है ना गाइस उसमें भी फ़र्क आ जाता है। ठीक है, तो इतना ही था इस वीडियो में, बाकी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अगर कोई क्वेश्चन हो तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा या फिर इंस्टा पे मुझे DM कीजिएगा। ठीक है।